अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त आपका होस्ट शेख शहबाज आपको बर्थ लवर शेख शहबाज यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज और टिकटॉक अकाउंट से खुशामदीद करते हैं। फ्रेंड्स, आज आपके साथ एक बहुत ही नायाब 10 नंबर टेडी पेयर का शौक शेयर करने लगे। जो कल हमने आपके साथ 10 नंबर टेडी बड़ा पेयर उसका शौक शेयर किया था, ये उसका पट्टा 10 पर साफ हुआ है। तो इसको आज अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की मेहरबानी से ब्रीडिंग सेट में लेके आ रहे हैं। तो मैंने सोचा इसका भी शौक आपके साथ शेयर किया जाए और इसके साथ बड़ी जो ब्रीडर हमारी 10 नंबर है उसको अटैच करेंगे। फ्रेंड्स, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और अपने यूट्यूब चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर दिया करें। चलते हैं शौक की तरफ। माशाल्लाह, जो कल बड़ा 10 नंबर टेडी पेयर लगाया था, या उस पेयर का पट्ठा। माशाल्लाह, ये इस पट्ठे का आइज क्लोजअप। माशाल्लाह, बहुत ही नायाब और रिजल्टेड कबूतर है। माशाल्लाह, ये इस पट्ठे का पर। जो मेरे दोस्त, मेरे बड़े साज़ा इकराम मोहतरम जो इन परों से वाकिफ है, वो इनको समझते हैं कि ये कबूतर माशाल्लाह क्या है। ये इस पट्ठे का दूसरा पर। ये इस पट्ठे की टेल। ये आज वेरी फर्स्ट टाइम अल्लाह की मेहरबानी से ये ब्रीडिंग सेटिंग में आएगा। ये इस पट्ठे का फुल व्यू। अब आपके साथ जो बड़ी फीमेल है 10 नंबर, उसका शौक शेयर करते हैं। फ्रेंड्स, अभी आपके साथ 10 नंबर पट्ठे का शौक शेयर किया गया, उसके साथ हमने ये बड़ी ब्रीडर 10 नंबर फीमेल अटैच किया। ये हम डायरेक्ट चौधरी सखी मोहम्मद भट्टी साहब के घर से लाए थे। तो ये बड़ी ब्रीडर फीमेल है 10 नंबर, उसको इसके साथ अटैच कर रहे हैं। तो उम्मीद है आप सब दोस्तों को शौक पसंद आएगा। माशाल्लाह, ये बड़ी ब्रीडर 10 नंबर फीमेल। माशाल्लाह, इस फीमेल के 6 से 7 बच्चे हमारे पास आगे ब्रीडिंग में काम कर रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह हर बच्चे का रिजल्ट माशाल्लाह बहुत ही आउट क्लास आ रहा है। ये इस फीमेल का पर। ये एक पर पकड़ते हुए टूट गया। इनमें ये भी पर है। माशाल्लाह, ये बड़ी हमारी ब्रीडर फीमेल है 10 नंबर। ये इस फीमेल का दूसरा पर, उसमें भी ये पर है। माशाल्लाह, ये इस फीमेल का फुल व्यू। अब आपके साथ ये पेड़ इकट्ठा छोड़ के इसका शौक शेयर करते हैं। फ्रेंड्स, ये माशाल्लाह 10 नंबर पट्ठा और ये बड़ी ब्रीडर 10 नंबर फीमेल, ये हमने पेड़ अटैच किया। माशाल्लाह, बहुत ही रिजल्टेड और कम्पैक्ट कबूतर है। अल्लाह की मेहरबानी से बहुत ही ब्रीडिंग में हमारे पास इस ब्रीड के बच्चे काम कर रहे हैं। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और अपने यूट्यूब चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर दिया करें। मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक अपने दोस्त, अपने होस्ट शेख शहबाज उसको इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।